वीडियो पसंद आने पे लाइक कीजिए और इस रेड वाले बटन पे क्लिक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही इस बेल वाले आइकन को क्लिक कर लीजिए ताकि आपको आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन भी मिलती रहेगी। हेलो दोस्तों, स्टेंजर का मशीन है जो अभी हम दिखा देते हैं कैसे ये रिपेयर करते हैं। जो वीडियो को अंत तक देखिए, ये क्या प्रॉब्लम है सभी दिखा देता हूँ। तो ये अभी निकल रहा है, तो उसके बाद क्या प्रॉब्लम है ये मशीन को जो एसी लाइन कनेक्ट करके दिखाते हैं क्या प्रॉब्लम दिखा रहे हैं। जो सीरीज में देते दिया लाइन दिया है तो उसके सीरीज फुल जल जाता है, तो इसके वजह से ये ओवरलोड दे रही है। डायरेक्ट लाइन दिया तो ओवरलोड दे रहे हैं। तो देखिए दोस्तों, अब ये ओवरलोड दे दिया है, ओवरलोड दे दिया है। तो इसके लिए क्या प्रॉब्लम है अभी हम फुल इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में देता रहूँगा, तो वीडियो को अंत तक देखिए क्या प्रॉब्लम है। तो अभी हम दिखाते हैं ये जो ट्रांजिस्टर है, जो साउंड का ट्रांजिस्टर है, ये जो देखिए इस ट्रांजिस्टर निकालेंगे और एक एक के चेक करके देखेंगे कौन ट्रांजिस्टर के प्रॉब्लम हुआ है। तो फर्स्ट जो रजिस्टर निकलना पड़ेगा, उसके बाद ये जो ट्रांजिस्टर शॉर्ट दिखा रहा है, एक ट्रांजिस्टर अभी निकल के दिखा है जो शॉर्ट है, बाकी सब ट्रांजिस्टर ओके है। एक ट्रांजिस्टर की वजह से ओवरलोड दे रही है। तो मीटर शॉर्ट दिखा रहा है, ये देखिए दोस्तों, जो मीटर शॉर्ट है इस ट्रांजिस्टर शॉर्ट की वजह से ओवरलोड दे रही है। तो ओवरलोड की वजह से मशीन बाकी ट्रांजिस्टर बच गया। जो ओवरलोड नहीं ठीक ठाक थक तो होता तो सभी ट्रांजिस्टर को उड़ा देता। तो ओवरलोड की वजह से एक ट्रांजिस्टर के निकलने के बाद सभी लाइन ओके हैं। तो इस ट्रांजिस्टर को लगाने बाद हम दिखाते हैं जो ठीक हुआ कि नहीं। जो और एक ही प्रॉब्लम है, जो एक रेजिस्टेंस गया है 5 वाट का रेजिस्टेंस, जो मोटा वाला रेजिस्टेंस है वाइट कलर का, वो रेजिस्टेंस हमने यहाँ देना पड़ता है। तो वीडियो को अंत तक देखिए। इस मशीन को सर्विसिंग के लिए ये स्टेंजर का मशीन है 500 वाट का। जो स्टेंजर का मशीन इंडिया में कहीं भी अवेलेबल है। तो इस मशीन को सर्विसिंग के लिए अब खुद में जो मैकेनिकल हो तो इसको सर्विसिंग कर सकते हैं। तो अब ये ट्रांजिस्टर निकालेंगे। इस ट्रांजिस्टर का दाम बहुत ही ज़्यादा है, जो एक ट्रांजिस्टर 200 के आसपास है। तो जो मार्केट से चाइना ट्रांजिस्टर है उसको लगाएंगे तो 5 मिनट से ख़राब हो सकते हैं। तो दामी ट्रांजिस्टर लगाने से बेहतर है। तो जब भी ट्रांजिस्टर उड़ जाएगा, फूट जाएगा, तो इसको लाइन से डिस्कनेक्ट करिए। ट्रांजिस्टर का जो लाइन है रजिस्टर करिए, तो उस लाइन को डिस्कनेक्ट करके बाद पूरे ट्रांजिस्टर को मीटर से मापिए। तो ये स्टेज वाला ट्रांजिस्टर है जो ख़राब हुआ था। अभी नया ट्रांजिस्टर है जो दिखाएंगे, तो सेम नंबर के हैं। ये जो रजिस्टर हैं इसको निकालेंगे, तो उसकी वजह से क्या प्रॉब्लम है दिखाते हैं। तो हम नया ट्रांजिस्टर लगाएंगे। ये जो वाला नया ट्रांजिस्टर है जो सेम नंबर है 3773 जी, जो इसका नंबर है 377। जो उसके पेपर है उस पेपर को लगाएंगे। उसको जो पिन को जो सपोर्ट के लिए स्लिपिंग देना पड़ता है, जो बॉडी के साथ जो स्लिपिंग टच नहीं होना चाहिए, टच हो गया तो ट्रांजिस्टर उड़ जाएगा। तो अभी हम इसको लगाएंगे, सोल्डरिंग करेंगे। उसके बाद क्या रिजल्ट दे रहे हैं वीडियो को अंत तक देखिए। देखने के बाद पता चल जाएगा ये साउंड ठीक ठाक दे रहा है कि नहीं। तो
रिपेयरिंग करने से वीडियो ज़्यादा लंबा हो जाता है, तो कुछ शॉर्ट करके दिखाना पड़ेगा। जो ट्रांजिस्टर हमारा ढूंढ के निकलेंगे तो उस वीडियो को नहीं दिखाएंगे कि वो ज़्यादा समय लग गया। जो कौन ट्रांजिस्टर ख़राब है, कौन ट्रांजिस्टर ठीक है, उसको ज़्यादा टाइम लगता है। तो हम जो ख़राब है वो ट्रांजिस्टर को निकल कर हम वीडियो में दिखाएंगे। जो देखिए दोस्तों, ये रेजिस्टेंस ख़राब हुआ है। जो भी ट्रांजिस्टर ख़राब होता है रेजिस्टेंस उड़ जाता है, तो रेजिस्टेंस का नया लगाने पड़ेगा। और बॉडी का ट्रांजिस्टर सोल्डरिंग करते हैं। जब भी ट्रांजिस्टर लगाते हो तो उसको बीच वाला जंग को हटा दीजिए, नहीं तो रंग जो पेस्ट नहीं लगेगा तो लूज की वजह से फिर से ट्रांजिस्टर ख़राब हो सकते हैं। तो अच्छे तरीके से सोल्डरिंग कीजिए। तो सोल्डरिंग करता हूँ। देखिए दोस्तों, जो ट्रांजिस्टर मैंने लगा दिया है, तो उसके बाद सेट कैसे करेंगे देखिए। ये किस तरह से सेट करते हैं, ध्यान से देखिए। दो ही पर्सन है, एक नीचे वाला एक ऊपर वाला। उसकी मिडिल से एक पंखा चलता है, वो पंखा की वजह से ये बात जो हम ठीक किया है। तो अभी हम चेक करके दिखा देते हैं कैसे साउंड हो रहे हैं। तो उस साउंड से देखिए दोस्तों, ये अभी ठीक ठाक चल रहा है। तो दोस्तों, वीडियो को पसंद हो तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, और नया नया वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और बहुत सारी सर्विसिंग की वीडियो आएंगी, तो उसको देखिए दोस्तों। जो नया